Hello students, welcome back to online classes of Lakshya Institute. I am Manisha Yadav and we are doing chapter matrices. Abhi tak hum kar chuke hain addition and subtraction of matrices and in today's class we'll discuss matrix multiplication. Jab humne addition and subtraction of matrices kiya tha to usme hamare paas ek condition thi that we have to check that order of the matrices should be same. Agar order koi bhi do matrix hain A and B unka order same hai tabhi hum unko add ya subtract kar sakte hain. इन मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन उसमें भी कुछ कंडीशंस हैं. सबसे पहले हमें उन्हें चेक करना होगा, उसके बाद ही वी कैन डू मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन. सो लेट्स स्टार्ट. मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन में कैसे हम करेंगे, अगर कोई भी दो मैट्रिसेस हैं, कंसीडर टू मैट्रिसेस ए एंड बी ऑफ ऑर्डर एम क्रॉस एन एंड पी क्रॉस क्यू रेस्पेक्टिवली. मैट्रिक्स ए का ऑर्डर क्या है, एम क्रॉस एन, और मैट्रिक्स बी का ऑर्डर क्या है, पी क्रॉस क्यू. क्लियर है, दोनों का ऑर्डर क्या है, डिफरेंट. टू मैट्रिसेस कैन बी मल्टीप्लाइड ओनली इफ द नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ फर्स्ट मैट्रिक्स इज इक्वल टू द नंबर ऑफ रोज ऑफ सेकेंड मैट्रिक्स. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये कंडीशन अगर फुलफिल होगी तभी हम कोई भी दो मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई कर सकते हैं. ओके, सो आप ये ध्यान से देखिए, ए का ऑर्डर क्या है, एम क्रॉस एन एंड बी पी क्रॉस क्यू. क्लियर है, सो यहाँ पे क्या बोला है, दैट number of columns means of first matrix, so number of columns of first matrix is n is equal to number of rows of second matrix, that is p. It means n is equal to p. Clear hai, first condition kya hai ki n is equal to p hona chahiye, only then we can multiply any two matrices. Clear, and the resulting order of the matrix, जो multiplication के बाद जो हमारे पास matrix आएगी उसका order क्या होगा, m cross q. addition में तो सब same होता था, जिनको हमें add करना है उनका order भी same होता था and the order of resulting matrix will be same, but in multiplication order will be m cross q. clear, so we can multiply any two matrices only if number of columns of first matrix is equal to number of rows of second matrix and the order of resulting matrix will be m cross q. clear, isko hame bahut zyada practice ki zarurat hai matrix multiplication ke liye, tabhi aapko ye cheez clear hogi. okay, to chalo kuch examples karte hain. first a matrix ko given hai, a b minus b a are its elements, order is 2 cross 2, b A minus B, B A 2 cross 2. Okay, order दो matrix की मैंने, इनका order same है, हमें उससे कुछ नहीं check, हमें कुछ लेना देना नहीं है कि order same है और different है. We have to check that number of columns of first matrix should be equal to number of rows of second matrix. Only then we can multiply. Okay, तो order same हो या different हो, that doesn't matter here. Okay, so we have to check this thing, that again I am saying that number of columns of first matrix should be equal to number of rows of second matrix, only then we can do matrix multiplication. and how we'll do matrix multiplication, तो ये आप बहुत ध्यान से देखिए. देखो जो required matrix आएगी उसका order भी क्या होगा, 2 cross 2, and now we have to multiply a b. तो we have first of all how we will multiply फर्स्ट रो के जो भी एलिमेंट्स हैं, एलिमेंट्स ऑफ फर्स्ट रो दे विल बी मल्टीप्लाई बाय कॉलम्स एलिमेंट्स ऑफ कॉलम ऑफ सेकंड मैट्रिक्स. ओके, तो वो भी कैसे मल्टीप्लाई होंगे, ए इनटू ए दैट विल बी ए स्क्वायर प्लस बी इनटू बी, मींस फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट से मल्टीप्लाई होगा, देन वी हैव टू एड प्लस उसके बाद सेकेंड एलिमेंट विल बी मल्टीप्लाई बाय सेकेंड. क्लियर है, सिमिलरली नाउ फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई कर चुके हैं, नाउ वी हैव टू मल्टीप्लाई द एलिमेंट्स ऑफ फर्स्ट रो ऑफ फर्स्ट मैट्रिक्स टू सेकेंड कॉलम ओके ऑफ सेकेंड मैट्रिक्स. अगेन वी हैव टू डू द सेम थिंग, ए इंटू माइनस बी प्लस बी इंटू ए. क्लियर है, नाउ फर्स्ट रो मल्टीप्लीकेशन इज ओवर, नाउ वी हैव टू मल्टीप्लाई द सेकेंड रो, सेकेंड रो बाय फर्स्ट कॉलम देन सेकेंड रो बाय सेकेंड कॉलम इन अ सेम वे. क्लियर, ओके, इसमें बच्चों को कंफ्यूजन रहती है बहुत, तो इसके लिए वी नीड लॉट्स ऑफ प्रैक्टिस. तो आप जितने ज्यादा क्वेश्चंस करेंगे मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन पे आपकी कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगी.
क्लियर है. सो ऐसे ही जैसे फर्स्ट के फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई हो गया, ऐसे ही सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम, देन सेकेंड रो फर्स्ट सेकेंड कॉलम, माइनस बी इंटू माइनस बी प्लस ए इंटू ए. क्लियर है. देन वट विल गेट ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस ए बी प्लस बी माइनस बी ए प्लस ए बी बी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर. क्लियर है. इसको और फर्दर सॉल्व कर सकते हैं हम. ठीक है, ये कैंसिल आउट हो जाएंगे ए बी एन माइनस ए बी एन पी ए. सो विल गेट ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर जीरो जीरो बी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर. एंड मैंने आपको बोला था कि जो रिजल्टेंट मैट्रिक्स आएगा उसका ऑर्डर क्या होगा. देखो टू क्रॉस टू मीन्स नंबर ऑफ रोज ऑफ फर्स्ट मैट्रिक्स इंटू नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ सेकेंड मैट्रिक्स, दैट इज टू क्रॉस टू. ठीक है, एक और एग्जाम्पल कर लेते हैं. वन टू थ्री, थ्री क्रॉस वन बी टू थ्री फोर. देखो इसका ऑर्डर क्या है, थ्री क्रॉस वन, और बी का ऑर्डर क्या है, वन क्रॉस थ्री. लास्ट एग्जाम्पल में दोनों मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या था, सेम, बट इन दिस एग्जाम्पल ऑर्डर्स आर डिफरेंट. नाउ वी हैव टू चेक दैट that number of columns of first matrix should be equal to number of rows of second matrix. So equal hai, one is iske bhi one hai column aur isme row one hai, so we can multiply and the resultant matrix will be of order 3 cross 3. Clear hai ye cheez. So how will multiply now, a b we have to write a. Okay, first row multiply by first column, clear hai, then second row second column. सॉरी अभी फर्स्ट को मल्टीप्लाई करना है, फर्स्ट रो टू फर्स्ट कॉलम, देन फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, फर्स्ट रो थर्ड कॉलम. क्लियर है, इनका मल्टीप्लाई किया. नाउ सेकंड रो फर्स्ट कॉलम टू इंटू टू, सेकंड रो सेकंड कॉलम टू इंटू थ्री, सेकंड रो थर्ड कॉलम अगेन इन द सेम वे थ्री इंटू टू, थ्री इंटू थ्री, थ्री इंटू फोर. देन विल गेट द मैट्रिक्स ए बी इज इक्वल टू टू थ्री फोर फोर सिक्स एट सिक्स नाइन 12. क्लियर है. एंड ऑर्डर क्या है इसका, 3 क्रॉस 3. ओके, एंड में आपको हमेशा चेक करना है कि ऑर्डर वही आ रहा है, कि कौन क्या ऑर्डर आना चाहिए, नंबर ऑफ रोज ऑफ फर्स्ट मैट्रिक्स इनटू नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ सेकंड मैट्रिक्स. ओके क्लियर है. नाउ वी विल डू सम प्रॉपर्टीज ऑफ मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन. जैसे कि हमने एडिशन और सब्ट्रैक्शन में, एडिशन में प्रॉपर्टीज की थी लाइक कॉमुटेटिव एसोसिएटिव, ऐसे ही हम मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन में कुछ प्रॉपर्टीज करेंगे. सो फर्स्ट प्रॉपर्टी इज फॉर एनी थ्री मैट्रिसेस ए बी एंड सी, ए बी, ए बी मल्टीप्लाई बाय सी इज इक्वल टू ए मल्टीप्लाई बाय बी सी, ये इक्वल होगा. इस प्रॉपर्टी को क्या बोलेंगे, एसोसिएटिव लॉ. क्लियर है. सो व्हेनेवर बोथ द साइड्स ऑफ इक्वालिटी आर डिफाइंड नोन एज एसोसिएटिव लॉ. एसोसिएटिव लॉ इन एडिशन क्या पढ़ा था हमने, ए प्लस बी ब्रैकेट प्लस सी इज इक्वल टू ए प्लस बी प्लस सी. वही है, बस प्लस का साइन किस से चेंज हुआ है, मल्टीप्लाई से. सो ए बी सी इज इक्वल टू ए बी सी. क्लियर. जब भी तीन, मतलब तीन मैट्रिसेस में अगर हम कोई प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं, ओके, सो ये वो कौन सी प्रॉपर्टी होती है, एसोसिएटिव. क्लियर है. सो इसको हम क्या बोलेंगे, एसोसिएटिव लॉ. नाउ सेकेंड, सेकेंड प्रॉपर्टी इज फॉर एनी थ्री मैट्रिसेस a into b plus c is equal to ab plus ac. Okay, a multiply or abc is will be ac plus bc. Clear. Isko hum kya bolte hain, distributive. Distributive means, distributive law means kya hota hai, jaise a ke baad yahan kya hai, multiply. To multiply distributes over addition here. Okay, and in this second part addition distributes over multiplication. Okay, तो ये जो मल्टीप्लाई डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, मतलब ए बी से मल्टीप्लाई हो रहा है एंड ए सी से भी, ऐसे इसमें एडिशन डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है विद मल्टीप्लिकेशन ऑफ सी. क्लियर है. डिस्ट्रीब्यूट्स मींस कोई भी दो सिंबल्स अगर डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, देन वी हैव टू से दैट लॉ इज डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ. तो थर्ड प्रॉपर्टी इज फॉर एवरी स्क्वायर मैट्रिक्स की, ये कंडीशन है दैट द मैट्रिक्स वुड बी स्क्वायर मैट्रिक्स. स्क्वायर मैट्रिक्स क्या होता है, इन विच नंबर ऑफ रोज इज इक्वल टू नंबर ऑफ कॉलम्स. ओके, so there exists an identity matrix, or identity matrix kya hota hai, in which all the diagonal elements are equal to 1 and of the same order, uska bhi order same hoga. Clear hai. To koi square matrix agar 2 cross 2 order ka hai, to identity matrix bhi kya hoga, 2 cross 2. Clear. To hum us identity matrix ko agar a se multiply karte hain, theek hai, yahan pre multiply ho raha hai, means I into a, yahan pe post multiply ho raha hai, that is a into I, to result hamara a hi aayega. ओके, इसमें, इसमें देखो कंडीशंस हैं, बट ये कब आएगा, ओनली व्हेन इफ
that A matrix is a square matrix and identity matrix will be of the same order that of A. Okay, ठीक है. Otherwise, इसको हम क्या बोलते हैं? It is known as existence of multiplicative identity. We have also done addition identity, additive identity. ठीक है. Identity means कि ऐसा कुछ multiply करो कि उसकी identity change ना हो. जैसे A से हम A matrix से किसको multiply करें कि वो A ही रहे. That will be I identity matrix. Addition में we have also done that is additive identity कि A में क्या add करें that will get the same A. Okay, तो उसमें zero matrix add होना तो होता था. इसमें क्या होगा? Identity matrix. Clear? Okay. So next is commutative property does not satisfy for matrix multiplication. AB is not equal to BA means AB अगर आप multiply करते हैं A पहले आप A matrix लिखेंगे then B. अगर उनका multiplication करते हैं that will not equal to B into A. Addition में commutative property satisfy हो रही थी. A plus B is equal to B plus A होता but not in multiplication. Okay. So अभी तक हमने जितने भी properties के एक बार उनको revise कर लेते हैं फिर से. Okay, that is very important. Multiplication हमें मैंने आपको पहले बोला था. It needs lots of practice to understand the matrix multiplication. ठीक है? So if we have to multiply any two matrices, then we have to check that order क्या होना चाहिए? ऐसे order होना चाहिए that number of columns of first matrix should be equal to number of rows of second matrix, and the resultant matrix will be of the order. M cross Q means number of rows of first matrix into number of columns of second matrix. इसमें confuse नहीं होना है. आप जितने questions करेंगे आप confuse खुद ही नहीं होंगे. Clear है? तो ये matrix multiplication हमने किया है. उसके बाद हमने आज किया properties. Okay, so जल्दी से हम एक बार properties और revise कर लेते हैं. कुछ questions किए थे. उसके बाद we have done some properties. First is associative law. That is ABC. AB into C is equal to A into BC. And then we have done distributive law, that is A into B plus C is equal to AB plus AC, and A plus B into C is equal to AC plus BC. Clear? Next we have done multiplicative identity for multiplication matrices I, that is identity matrix, and commutative property does not satisfy for multiplication property. Okay, clear? So now we will do some more questions based on multiplication of matrices. Okay. Okay, let's start some questions. First question is, if A is equal to 1, 2, minus 3, 5, 0, 2, A minus 1, minus 1, 1, B matrix kya hai? 3, minus 1, 2, 4, 2, 5, 2, 0, 3. And C is 4, 1, 2, 0, 3, 2, 1, minus 2, 3. Then we have to compute A plus B and B minus C. Also verify that A plus B minus C is equal to A plus B minus C.